Good morning, and we are going to solve numericals based on law of conservation of mass again. This is the third numerical that I am doing, and we will have at least four numericals on law of conservation of mass that the concept will be clear to you. Right, for this I selected this numerical also. What mass of silver nitrate will react with 5.85 gram of sodium chloride to produce 14.35 gram of silver chloride and 8.5 gram of sodium nitrate if the law of conservation of mass is true? So what you need to do is again the same thing, that you should know reactants and products in the reaction. If you will read the question two times, then the concept of reactants and products will be very clear to you. You need to understand the language of the question. So what mass of silver nitrate will react? So इसमें easily हमें पता चल रहा है that silver nitrate is the reactant, will react with sodium chloride. So what you can write? You can write word equation that silver nitrate plus what? Sodium chloride gives you what? On reaction it gives silver chloride. This is silver chloride. Mass is also given. And 8.5 gram of sodium nitrate. So I am writing the same thing. Silver chloride plus sodium nitrate. This is the equation for this reaction. Okay. Now we have to calculate what is the unknown thing here. Unknown thing is mass of silver nitrate. Means weight. We can use mass and weight interchangeably in chemistry. But physics mein aap agar use karenge to it has a different meaning. Mass or weight ka meaning different hota hai. But chemistry mein kabhi kabhi mass or weight ko hum. Mass ka meaning yahan par kya hai? Weight bachon. Weight. Kitna weight hai. To silver nitrate actually aapko pata nahi hai. To what you can do? यहाँ पर फिर आप नेक्स्ट उसमें स्टेप में क्या लिखेंगे? मास ऑफ सिल्वर नाइट्रेट प्लस मास ऑफ सोडियम क्लोराइड विल गिव यू व्हाट? विल बी इक्वल टू, आई एम राइटिंग अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, इन द सेम वे यू हैव टू डू, टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट्स इज इक्वल टू total mass of products. Okay, so total mass यहाँ पे हमें पता है silver nitrate का mass, जो मैंने शुरू में initially लिखा था, ये silver nitrate का mass नहीं दिया हुआ है, तो आप लिख सकते हैं x. okay, दूसरा हमारा reactant sodium chloride and its mass is 5.85 gram and प्रोडक्ट्स की मासेस 14.35 ग्राम प्लस 8.5 ग्राम. एक्स आप अननोन वैल्यू निकाल सकते हैं आराम से, एड दीज टू वैल्यूज एंड देन सब्ट्रैक्ट 5.85 फ्रॉम दैट वैल्यू. 5 माइनस 5.85, ये चेक कर लीजिएगा कितना ही आना चाहिए. ग्राम लास्ट में लिख देते हैं. It will be equal to 22 minus 5, 17 gram. Okay, so in this way mass of silver nitrate is equal to 17.0 gram. okay, now next question. The question is 12.6 gram of sodium carbonate is added to 30 gram of acetic acid solution. So what we know, sodium carbonate and acetic acid both are reactants here. The product is found to weigh 36 gram. What is the mass of carbon dioxide released in the reaction? It means that carbon dioxide is also a product, isn't it? बिकॉज कार्बोनेट के साथ रिएक्शन हो रहा है एसिटिक एसिड का, तो सी ओ टू रिलीज होगी ही. ओके, तो अब हम जल्दी से देख लेते हैं कि हमें पता है अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, सेम थिंग यू विल राइट,
पास कर दूँ. सो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट्स इज इक्वल टू टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट्स. हमको पता है हमारे रिएक्टेंट्स आर व्हाट, सोडियम कार्बोनेट एंड एसिटिक एसिड, एंड देयर मासेस आर आल्सो गिवन टू अस. सो व्हाट वी नीड टू डू इज टू ऐड 12.6 प्लस 30, ओके, 12.6 ग्राम प्लस 30 ग्राम विल बी इक्वल टू व्हाट, x, x इज फॉर व्हाट, x इज द मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्लस 36 ग्राम, द प्रोडक्ट विच हैज बीन रिलीज्ड अलोंग फॉर्म्ड अलोंग विद कार्बन डाइऑक्साइड. यानी आप एक चीज नोटिस कर रहे हैं, इफ यू विल ऐड दीज टू वैल्यूज, सो व्हाट यू विल ऑब्टेन, 42.6 ग्राम, राइट. और आपने जब एक बार जब आपने वे किया, कंटेंट सारे वे करे अलोंग, तो आपने देखा कि आपने इतना अमाउंट लिया था रिएक्टेंट का, बट जब रिएक्शन हो गया तो व्हाट यू ऑब्टेन्ड इन द एंड, 36 ग्राम. सो व्हाट डज इट शो, इट शोज दैट इफ यू आर डूइंग एक्सपेरिमेंट्स इन विच गैसेस आर रिलीज्ड, तो उसमें क्या होगा, आपको अगर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास के थ्रू अगर आप रिएक्टेंट्स टोटल वो वेरीफाई कर रहे हैं, तो आपकी रीडिंग हमेशा गलत आएगी अगर गैसेस रिलीज हो रही हैं. व्हाई रॉन्ग, बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज्ड इन द रिएक्शन, इट यू नो इट वॉज एस्केप्ड. इस केस में जरूर कुछ ऐसा हुआ है कि या तो कॉर्क नहीं लगा था या बंद नहीं था, वो एयर टाइट नहीं था, इसीलिए वो क्या हो गया, वो गैस रिलीज हो गई, इसलिए आपको प्रोडक्ट की वैल्यू क्या आई, कम आई. अदरवाइज दोनों की इक्वल आनी चाहिए थी. ओके, तो आप क्या लिखेंगे, एक्स प्लस 36 ग्राम. सो एक्स यहाँ पे आप अज्यूम कर सकते हैं, लेट एक्स बी द मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, सो एक्स इज इक्वल टू व्हाट, 42.6 माइनस 36 ग्राम, ये कितना आ जाएगा आपको, 6.6 आ जाएगा, देख लीजिए. सो द आंसर विल बी 6.6. तो आप क्या कहेंगे, द मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज इन द रिएक्शन, लास्ट में लिख देना है. कभी भी ऐसे इक्वेशंस मत छोड़ा करिए लास्ट में, आपने बस x लिख दिया, लास्ट में जो एंडिंग जो स्टेटमेंट होता है वो जरूर लिखा करिए जो क्वेश्चन में पूछा गया है. दिस मीन्स दैट देयरफॉर द मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज इन द रिएक्शन विल बी इक्वल टू 6.6 ग्राम. अगर आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि वॉट वेंट रॉन्ग इन दिस रिएक्शन, why the total mass of reactants is not equal to total mass of products, तो आप बता सकते थे कि ये reaction कैसा हुआ, ये open उसमें हुआ है, इसको gas को trap करने के लिए कोई means नहीं था, इसीलिए gas was escaped and that is why we came out with the wrong reading. Okay, तो this is these are the two numericals that I want to discuss with you, then I will start law of constant proportions. कितना होगा,